अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं निकला हूँ मज़दूर की तलाश में और मज़दूर ढूंढने के लिए घर से टाइम से निकलना पड़ता है सुबह सुबह। तो अब देखते हैं कौन सा मज़दूर मिलता है मुझे। मेन रोड के ऊपर मैं आ गया हूँ जिसे कहते हैं नैरो नहर। तो अब मैं नैरो नहर जा रहा हूँ और देखते हैं कहाँ पे मज़दूर मुझे कोई सही सा मिलता है। दोस्तों मुझे मज़दूर जो है वो मिल गया और उसे मैंने काम पे भी लगा दिया है। मज़दूर को काम पे लगाने के बाद मैंने सोचा क्यों ना घर पे चल के अब नाश्ता कर लिया जाए। तो अब मैं नान चने लेके जा रहा हूँ घर की तरफ। नाश्ता करके वापस जाऊँगा जहाँ पे मज़दूर लगाया हुआ है। नाश्ता करने के बाद दोस्तों अब मैं दोबारा निकल पड़ा हूँ मज़दूर के लिए पानी लेकर और उसके लिए खाना लेकर। गर्मी जो है वो आज काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए मैंने सर पे ये कपड़ा भी बांध लिया है। काम वाली जगह पे वापस आया हूँ तो मज़दूर ने जो है वो काफ़ी जो है नींव जो है वो निकाल लिए जो घर की बुनियादें होती हैं जिसको नींव बोलते हैं। और ये निकलवा रहा हूँ मैं इस मज़दूर से। देखते हैं शाम तक कितना काम हो सकता है और साथ खुद भी काम करना है। अब काम तो मज़दूर जो है वो ठीक कर रहा है। ये जो दीवार है ये भी हमने, ये जो नीचे फर्श नज़र आ रहा है इस तक ये वाली भी उतारनी है। ये छत की मिट्टी जो है ये फर्श पे गिर गई थी। अब ये वाली ईंटें हैं तो सख्त, लेकिन हम ये भी नीचे तक ना उखाड़ देंगे फर्श के लेवल तक, फिर यहाँ से ऊपर बुनियादें उठाएंगे। मज़दूर जो है हमारा वो कर रहा है लंच ब्रेक। और अब तब तक काम जो है मैं आगे संभालता हूँ क्योंकि काम जो है वो काफ़ी सारा है और मिलजुल के ही होगा तो फिर ही काम जल्दी होगा। तो जो मेरे से होता है वो मैं भी साथ साथ करता हूँ।
मैं अपने लिए घर से रोटी नहीं लाया था, इसलिए मैंने यहीं से रोटी ले ली और चिप्स ले लिए और साथ में दही बल्ले ले लिए। और अब मेरा लंच टाइम है। मज़दूर का हो गया छुट्टी का टाइम और ये बुनियादी जो हैं निकल गई हैं एक साइड से, और ये थोड़ी बहुत जो हैं ये इस साइड से रहती हैं, लेकिन ये भी कल हो जाएंगी। आज के दिन में इतना काम हो सका है, गर्मी बहुत ज़्यादा थी। ठीक है दोस्तों, मिलेंगे अब नेक्स्ट व्लॉग में।